जब सोचा कि अब किसी की परवाह नहीं करूंगा, बस अब खुद के लिए जीऊंगा, तब अंदर ही एक टूटी सी आवाज आई, नहीं भाई, तू ऐसा नहीं है। तू वो है जो आधी रात खुद को तन्हा रोक कर भी सुबह किसी और के चेहरे पर हंसी लाने की कोशिश करता है। तू वो है जो अपने टूटे हुए हिस्सों को भी किसी और की उम्मीद बना देता है। दुनिया ने कहा सख्त बनो, मतलबी बनो, पर दिल ने हर बार कहा तू वो लड़का है जो दर्द में भी वफा निभाता है, जो इग्नोर किए जाने के बाद भी फिक्र करना नहीं छोड़ता, जो छोड़ दिए जाने के बाद भी दुआ देना जानता है।